Today I discuss about mammary gland. It is one pair modified sebaceous gland and located in thoracic region of female and functional only after parturition. Each mammary gland that made up of basically two things: fatty tissue and mammary lobule. Each mammary lobule that made up of cluster of alveoli, about 15 to 20 mammary lobules that found in each mammary gland, and each mammary lobule that made up of cluster of alveoli, and each alveoli internally lined by single layer of cell that take part in the secretion and synthesis of milk, and that get accumulated in alveolar sac. It is the alveolar sac. Where the milk that get accumulated and duct from each alveoli outcome is called mammary tubule. Mammary tubules join to form a common duct called mammary duct, and mammary duct that open a lactiferous duct through a space that is called ampulla, and finally lactiferous duct that get open outside mammary gland in nipple. These are the structure of mammary gland. आपको याद क्या रखना है? तो duct के नाम को याद रखिए, क्योंकि पूछता है क्वेश्चन mammary tubule, then mammary duct, then ampulla, then lactiferous. ये root को याद रखना है. अगर एक याद हो जाए तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन इजी वे से मिल जाएगा. मैमरी ग्लैंड दो चीज से बना हुआ है, फैटी टिश्यू एंड मैमरी लोबल. सिर्फ दो पॉइंट को याद रखना, मैमरी ग्लैंड दैट मेड अप ऑफ फैटी टिश्यू एंड मैमरी लोब्यूल. इच मैमरी लोब्यूल दैट हैज 15 टू 20 and each mammary lobule that made up of cluster of alveoli. Thus, this group point ko yaad hai and path to question aapka ye waise handle ho. To likhte hain, aur ye kya hai? Adhesh, and it is the muscle between two ribs. Muscles are present called intercostal muscle. Mammary gland, it is modified sweat gland. And functional in female body. It is one pair. कितना है? एक जोड़ा में है. And located
its membrane gland made up of its membrane gland made up of two things as considerable amount of active tissue and mammary lobules and 15 to 20 mammary lobules. Each mammary lobule made up of cluster of each mammary lobule made up of cluster of alveoli. Internally lined by milk secreted cells and store in alveolar sac. यानी ये alveoli है, internally milk synthesizing cell से ये internally line होगा, पूरे और ये मिल्क बना करके रिलीज करके कहां मिल्क जमा होगा, इस सैक में जमा होगा, मिल्क स्टोर्ड इन सैक. द सिंथेसिस ऑफ मिल्क दैट बिगिंस आफ्टर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कंडीशन बट इट रिलीज आफ्टर पार्चुरेशन. मिल्क का सिंथेसिस प्रेगनेंसी पीरियड में ही शुरू हो जाएगा and that get accumulated inside it and its release begins after parturition or delivery. Stored in alveolar sac. From each alveoli duct release called mammary tubule. The number of mammary tubule
joint to for catching the mammary duct. Mammary duct often in lactic fetus duct through ampulla. Mammary duct open in lactiferous duct through ampulla. Now lactiferous duct open in nipple. Lactiferous duct open outside mammary gland through nipple. Around nipple, a dark pigmented skin called areola. A point last. इसको यहाँ लिख देते हैं. Around nipple has pink color skin called areola. ये था मैमरी ग्लैंड का स्ट्रक्चर और उसके डक्ट के बारे में चर्चा. क्वेश्चन इस पर ऑब्जेक्टिव रहता है. बोर्ड में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया अभी तक, किंतु कॉम्पिटिटिव एग्जाम में खासकर डक्ट को लेकर के क्वेश्चन ज्यादा रहता है. अब हम लोग देखने जा रहे हैं गैमेटोजेनेसिस में ऊजेनेसिस. Completed after puberty.
if the egg cell immediately second polar body, that is second meiosis, completed, and then haploid female egg cell form. एक क्वेश्चन पूछा जाता है कंप्लीशन में कई बार क्वेश्चन, और यही क्वेश्चन पूछा जाता है क्या कि ओवम रिलीज एट व्हिच स्टेज. तो ओवम रिलीज फ्रॉम द ओवरी एट मियोसिस सेकेंड ऑफ मेटाफेज स्टेज. ओवम रिलीज सेकेंड मियोसिस जो होता है उसकी मेटाफेज अवस्था में अरेस्टेड कंडीशन है, यानी क्रोमोजोम का डिवीजन फिर नहीं होगा, मेटाफेज अवस्था में रिलीज होता है. बट एज द स्पर्म कम्स इन कॉन्टैक्ट विद द एग सेल, सेकेंड मियोसिस दैट कंप्लीटेड साइमल्टेनियसली एज द स्पर्म कम्स इन कॉन्टैक्ट विद एग सेल and second meiosis that completed. Second meiosis, अगर sperm content में ना आए ovum के, तो second meiosis that cannot be fully completed. That arrested at meiosis second of metaphase second. तो हम लोग देखने जा रहे हैं वो जेनेसिस. प्रोसेस ऑफ सिंथेसिस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ ओवम फ्रॉम जर्म is called oogenesis. The process of oogenesis starts in female body from their embryonic development. ओवम का बनना शुरू हो जाता है किसी फीमेल बॉडी में उसके अपने इम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय, यानी उसका इम्ब्रियोनिक उसका डेवलपमेंट मदर के बॉडी में, तभी से उसके ओवरी में, यानी 4, 5, 6, 7 मंथ मान के चलते हैं बच्चे का, वो अपने मदर के बॉडी में है. तो उस चाइल्ड जो अभी डेवलप हो रहा है उसको चाइल्ड ना कहते हैं, एम्ब्रायो ही कहेंगे. फीटस, फीटस के डेवलपमेंट जब हो रहा था उसी वक्त उसके ओवरी के अंदर ये प्रोसेस शुरू हो जाता है. एंड ओवुलेशन दैट टेक्स प्लेस आफ्टर पुबर्टी, यानी कंप्लीट ओवा का बनना ये पुबर्टी के बाद का. From their embryonic development, the entire process of oogenesis completed.
in following phases as तो आप देखते हैं कि ये मान के चलते हैं पब्लिक अवाल कॉर्टेक्स और ये है जर्मिनल एपिथेलियम। अब ये जर्मिनल एपिथेलियम डिवाइड किया माइटोटिक और सेल जो बनाया अब ये ग्रोथ प्रक्रिया यहां पर जो डिवीजन हो रहा है ये जर्मिनल एपिथेलियम और ये क्या है ओवरी। ये जो करता उसको ओगोनिया डेवलप होके ओगोनिया डेवलप होके ये ओगोनिया ही बनाया। अब ये क्या किया मियोसिस फर्स्ट तो फर्स्ट जब हुआ तो एक सेल बड़ा और एक सेल छोटा बना लिया इसको कहेंगे फर्स्ट फॉलोअर। It's called primary oocyte. अब ये meiosis second primary oocyte. फर्स्ट कॉलर बॉडी मियोसिस सेकेंड एक मिनट इसी को कहेंगे इसको ओगोनिया सॉरी इसका नाम है प्राइमरी ओसाइट। अब जो बना फर्स्ट कॉलर बॉडी और इसको कहेंगे सेकेंडरी ओसाइट सेकेंडरी ओसाइट ओगोनिया ओगोनिया ग्रोथ करके क्या बनाया प्राइमरी ओसाइट मियोसिस फर्स्ट किया फर्स्ट पोलर बॉडी ऑन इक्वल डिवीजन साइटोप्लाज्म बट रिडक्शन ऑफ द क्रोमोजोम हाफ द प्राइमरी ओसाइट क्या है डिप्लॉइड जबकि सेकेंडरी क्या हो गया अब मियोसिस सेकेंड तो मियोसिस सेकेंड हुआ तो अब जो सेल बना फिर ऑन इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साइटोप्लाज्म एंड वन स्मॉल सेल इसको कहेंगे सेकेंड पोलर बॉडी और इसका नाम हो गया ओवम। फर्स्ट पोलर बॉडी समटाइम डिवाइड टू फॉर्म टू सेल बट दीज टू सेल एंड द सेकेंड पोलर बॉडी दैट डिजेनरेट कह सकते हो फर्स्ट पोलर बॉडी एंड सेकेंड पोलर बॉडी
that lost. In this way, only one haploid ovum is formed from one oogenesis during the meiosis. यहाँ से इस पूरे प्रोसेस को, इस फेज को मल्टीप्लिकेशन फेज, ग्रोथ फेज और इस सारे को एक साथ मैचुरेशन फेज. तो हम लिखे थे इंटायर प्रोसेस ऑफ ओजेनेसिस कंप्लीटेड इनटू द फ्लोइंग फेज फेजेस एज मल्टीप्लिकेशन फेज, नेक्स्ट ग्रोथ फेज एंड मैचुरेशन. मैचुरेशन फेज मल्टीप्लीकेशन में क्या होता है, सेल वांगी दिखाई कितना था, 2 to 3 टाइम्स. कौन सा प्रोसेस, माइटोसिस एंड फॉर्मिंग ओगोनिया एंड ओगोनिया दैट ग्रो, दैट इज ग्रोथ फेज. इसको हम वन कर देते हैं, इसको 2 और इसको 3. तो इस तरह से हम यहां लिख दिए 1, 2 एंड 3. लिखेंगे अंडर इन्फ्लुएंस ऑफ FSH and LH, germinal या reproductive से germinal epithelium cell divide to form one haploid ovum. Firstly, germinal epithelium divide 2 to 3 times mitotically to form many oogonia. होता यहां से क्या है, बहुत सारा तो बनता है किंतु only one oogonia that gets centrally localized, कुछ ऐसा. अब बाकी oogonia इसके चारों तरफ सर्किल हो जाता है. तो इसकी बात यहां से हम करते हैं, यार बाकी सब क्या हो गया, प्रोटेक्टिंग सेल बन गया ओगोनिया और एक बन गया प्राइमरी ओसाइट. माय डियर स्टूडेंट, तुम्हें यह जानकर के आश्चर्य होगा कि फीमेल के ओवरी में ये जो ओगोनिया जो होता है, यह एक ओवरी में मिलियंस ऑफ ओगोनिया बनता है, किंतु ये जो प्राइमरी ओसाइट्स है यहां तक, यहां बना तो बहुत सारा पर उसमें से फंक्शनल प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट ये सब कहानी कहां था, एम्ब्रियोनिक प्लेट. एम्ब्रियोनिक प्लेट तक में हो जाता है और यह मिलियंस में होता है.
और ये जिस वक्त ये जो घटना यहां तक है सिर्फ यहां से ये वाला जो प्रोसेस है एट पुबर्टी यानी पुबर्टी तक आने वाले बर्थ के बाद आफ्टर बर्थ टू पुबर्टी आफ्टर बर्थ टू पुबर्टी ये घटना और आफ्टर पुबर्टी ये सारा घटना है आफ्टर पुबर्टी ये सारा घटना फीमेल में ये पहला जो है मल्टीप्लीकेशन दैट टेक्स प्लेस इन एम्ब्रायोनिक कंडीशन ऑफ द फीमेल बॉडी एंड दैट प्रोसेस यानी कि ग्रोथ करके प्राइमरी ओसाइट्स तक ये सारा घटना आफ्टर बर्थ टू पुबर्टी एंड मियोसिस फर्स्ट दैट बिगिंस आफ्टर पुबर्टी बट कंप्लीट होगा मियोसिस सेकेंड इवेंट डज नॉट टेक प्लेस यानी ये जो सेकेंडरी ओसाइट कह सकते हो यही रिलीज होता है फीमेल बॉडी में बट कंप्लीट ओवम नॉट वैसे कहने के लिए मियोसिस जब सेकेंड जब बिगिंस होगा तो प्रोफेज मेटाफेज एनाफेज टेलोफेज तो मेटाफेज सेकेंड अवस्था में सेकेंडरी ओसाइट रिलीज फ्रॉम द ओवरी एंड द रिलीज ऑफ रफली यू से द ओवम द रिलीज ऑफ ओवम फ्रॉम द ओवरी इज कॉल्ड ओवुलेशन The many ugonia यही क्वेश्चन पूछा जाता है यहां से
secondary oocyte undergoes meiosis second. And forming क्या बनाया? One large cell called ovum of female gamete. While the other cell is a small called second polar body. फर्स्ट पोलर बॉडी समटाइम डिवाइड और कह सकते हो फर्स्ट पोलर बॉडी एंड सेकेंड पोलर बॉडी दैट डिजनरेट लॉस्ट ड्यू टू लेस कंटेंट ऑफ द साइटोप्लाज्म. फर्स्ट एंड सेकेंड क्योंकि मियोसिस होता है तो चार सेल तो बनता है. ये डिवाइड करेगा तो ये यही पर उठ जाए तो दो इससे और ये तीन और ये चार तीन से लॉस तो कर सकते फर्स्ट पोलर बॉडी सेकंड पोलर बॉडी दैट लॉस एंड वर्ली वर ओवम दैट प्रोड्यूस. तो फर्स्ट एंड सेकंड पोलर बॉडी डिजनरेट ड्यू टू लेस कंटेंट ऑफ क्या चीज उपलाद एक ट्रिपल टू ओवम के सेल को उपलाद दैट इज साइटोप्लाज्म. एंड ओनली वन ओवम प्रोड्यूस. इस तरह सिर्फ और सिर्फ एक ही ओवम प्रोड्यूस होगा बाकी जो पोलर बॉडी है वो लॉस कर जाएगा. द एंटायर प्रोसेस ऑफ मियोसिस फर्स्ट एंड सेकेंड इज टेक्स प्लेस आफ्टर प्यूबर्टी एंड दैट इज कॉल्ड मैचुरेशन फेज. 5 मिनट में सारा प्रोसेस एंड हो जाएगा. तो इस तरह से फर्स्ट पोलर बॉडी सेकेंड पोलर बॉडी देखिए ये लॉस हो जाएगा. अब ओनली वन ओवम दैट रिमेंस एज ए ओवम. ओजेनेसिस में एक ही है माने स्पर्मेटोजेनेसिस में एक जर्मिनल एपिथेलियल से डिवाइड करके चार मोटाइल हैप्लोइड स्पर्म मेल गैमेट बना जबकि फीमेल में मियोसिस से एक ही बनेगा. एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड है तो हाउ मेनी क्वेश्चन अपना बनाइए आपको मैं दिखेगा. क्वेश्चन है हाउ मेनी मियोसिस आर रिक्वायर्ड फॉर सिंथेसिस ऑफ 100 जाइगोट. ऑप्शन ए 100, बी में 125, सी 150, डी में 200. कमेंट कीजिएगा बना करके देखिए क्या है. तो ये क्वेश्चन है सर तो ये इंटायर प्रोसेस क्या है ओजेनेसिस इन फीमेल. That's complicated.
In the next video, I will discuss about structure of ovary related to it.